अगर आपके शौहर रात को ऐसे खराटे मारते हैं जैसे कोई मोटरसाइकिल स्टार्ट हो रही हो तो बहनों परेशान ना हो। आज हम लाए हैं 3 आजमूदा मगर खतरनाक टोटके। सबसे पहले रात को सोने से पहले शौहर के नाक के करीब अपनी सारी दिन की पहनी हुई जुराबें ले जाएं। इतनी खुशबूदार के बंदा खुद उठ के बोले बस कर दो अल्लाह के वास्ते। अगर खराटे रुक जाएं तो समझे मौजज़ा हो गया, वरना अगली रात जूते संदाने का वक्त है। लेकिन याद रहे दूर से संगाए, वरना शौहर जाग गया तो वही जूता शौहर के हाथों जोर से पड़ेगा। और अगर फिर भी खराटे डीजे की तरह चल रहे हो तो आखिरी नुस्खा है, अपने मरहूम या जिंदा दादाजी का हुक्का निकाले, शौहर के पास रखे और जैसे ही वो गहरी नींद में जाए हुक्का सलगा दे, लेकिन एहतियात से, क्योंकि अगर शौहर जाग गया तो खराटे तो बंद होंगे मगर आपकी चीखों की आवाज पूरे मोहल्ले में गूंजेगी। तो बहनों अगर तीनों टोटके नाकाम हो तो फिर एक ही हल है, अलग कमरा और मजबूत ताला।